आज हम लोग बनाने जा रहे हैं सिंधी डिश जिसका नाम है गुड़ पाता। उसको हिंदी में बोलते हैं गुड़ का फोल्ड पराठा। उसके लिए हमें चाहिए गेहूं का आटा, गुड़, घी या तेल जो आपको पसंद हो, और ड्राई फ्रूट, और ये इच्छानुसार है, और काली मिर्च पाउडर एवं नमक। इसमें आप चाहें तो जीरा या अजवाइन भी ऐड कर सकते हैं। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, हमने जो ये ड्राई फ्रूट निकाल के रखा है उसके दो दो पीसेस करके ऐसे काट लेंगे। दो पीसेस करके बादाम एवं काजू के ऐसे डेकोरेट के लिए लगेगा, उसको अलग से रख देते हैं। और ये जो हमने गुड़ निकाला है उसको भी हम लोग ऐसे बारीक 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 काट लेंगे, ऐसे पतला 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 ऐसे काट लेंगे। और काटने के बाद में क्या करेंगे, ऐसे काट लिया है, देखिए ये पूरा हमारा अभी कटा हुआ है। और ये काजू भी अभी अभी हम लोग आटा गूंदेंगे। काट लिया, उसके बाद में भारी आती है आटा गूंदने की। तो हम लोग क्या करेंगे, एक बात लेंगे, जो आटा निकाला था ना, जितना चाहिए आपको, एक गुड़ पाता तो वो जितना चाहिए आटा लेंगे। आटे में क्या करेंगे, थोड़ा सा हल्का सा एकदम नमक डालेंगे, एकदम बिल्कुल चुटकी बना के बराबर। और ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे। ब्लैक पेपर पाउडर डालने के बाद क्या करेंगे, घी डालेंगे। घी आपको अपने हिसाब से डालना है, एकदम ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, कम भी नहीं होना चाहिए। घी डालने के बाद क्या करेंगे, उसको ऐसे मिलाएंगे। मिलाने के बाद देखना है, जैसे ये एकदम थोड़ा सा ऐसे बारीक सा से गट्ठा भी नहीं रहना चाहिए, एकदम जैसे हाथ में लेते हैं ना तो थोड़ा सा ऐसे जमना चाहिए, लाइट नहीं है, ऐसे एकदम थोड़ा सा एकदम ऐसे जमना चाहिए। और उसके बाद में इसको थोड़ा सा हल्का सा पानी डाल के आटा गूंदेंगे। आटा थोड़ा कड़क रहना चाहिए, एकदम नरम नहीं होना चाहिए। ठीक, अभी हमारा आटा रेडी हो चुका है। थोड़ा कड़क रहना चाहिए, एकदम कड़क भी नहीं, एकदम नरम भी नहीं, यानी इसे मीडियम रहना चाहिए। देखिए अभी हमारा आटा गूंद के रेडी हो चुका है। उसको क्या करेंगे, ढकना रखेंगे और उस पर ना ऐसे करके उसको ऐसे ऐसे दबाते जाएंगे, दबाते जाएंगे, दबाते जाएंगे। हाथ की सहायता से भी थोड़ा ऐसे दबा लेंगे। दबाने के बाद चानी बन गई। और अभी उसको क्या करेंगे, बेलेंगे। एक मोटी रोटी के समान बेलनी है, जैसे एकदम पतली नहीं रहनी चाहिए। बेल के तैयार कर लिया है। अभी आधी के करीबन अंदाजन से, जैसे आधी होनी चाहिए, उस पर थोड़ा सा नहीं के बराबर ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगाने के बाद क्या करेंगे, जो हमने गुड़ काट के रखा है ना, उसको ऐसे डाल देंगे। पूरे आधे हिस्से में डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, आधे हिस्से में डालना है। देखिए आधा मैंने रहन दिया है। और क्या करेंगे, ये पूरा साइड से पूरा मैंने बचा लिया है, कोंटे पूरे बचा लिए हैं, किसी में नहीं डाला है। अभी इसी को फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद बारी आती है, फोल्ड करने के बाद क्या करेंगे, ये जो है ना, यहाँ पर हम लोग लॉक कर देंगे। देखिए लॉक कर देंगे पूरा ही, जैसे गुड़ बाहर ना निकलने पाए। लॉक करने के बाद क्या करेंगे, ये जो और भी साइड्स बची हुई है, इसको ऐसे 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 दीवार के समान बना देंगे। ऐसे दीवार के समान बनाते जाएंगे, बनाते जाएंगे, ताकि गुड़ बाहर ना निकले। हाँ, ये बन गया ना अभी। और इसको थोड़ा सा हाथ से ऐसे कर देंगे। और अभी हमने जो ड्राई फ्रूट रखा था, इसको ऐसे दबाएंगे, थोड़ा सा दबाएंगे दबाएंगे। हाँ, देखिए हमारा बन गया ना अभी। गुड़ भी बाहर नहीं निकलेगा, और जैसे अंदर से कच्चा ना बने, उस कारण हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा नीचे से या ये से थोड़ी हल्के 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 से छेद कर लेंगे, ताकि हवा भी पार हो और बाहर भी ना निकले। और हमने जो ड्राई फ्रूट रखा था ना अलग से काट के, वो भी हम लोग इसमें रखेंगे। अगर आपको पसंद है तो, ना चाहें तो ना भी रख सकते हैं। ये रखने के बाद क्या करेंगे, इसको थोड़ा हल्का सा, ये देखिए दबा दिया मैंने, दबाती गई दबाती गई। दबाने के बाद इसको क्या करेंगे, थोड़ा हल्का सा ऐसे करेंगे। मैंने ये ड्राई फ्रूट यहाँ पर रख दिया है, लेकिन ये पूरा एकदम जो बंद किया है ना मैंने, लॉक लगाया है, वो पूरा ठीक से बंद करना है। और इधर दीवार भी पूरी ठीक से देनी है, पूरे कोंटे वोंटे बंद होने चाहिए। अब ये रखने के बाद मैंने अभी हल्का सा बेल दिया है, और अभी उसमें चिपके हैं पूरे। अभी क्या करेंगे, तवे पर थोड़ा सा ऑयल लगा करके डाल देंगे। देखो हाथ से आराम से उठ पा रहा है। अगर आपसे हाथ से उठता है तो ठीक है, नहीं तो किसी की सहायता से ये उठा सकते हैं। ये तवे पर ये जो है ना, ये साइड ऊपर करेंगे, पहले नीचे का साइड पकने देंगे।
बेलेंगे तब तक गैस चालू करके सिम पर तवा गरम करने के लिए रख देते हैं। तवा गरम हो चुका था और मैंने थोड़ा सा तेल का छींटा लगा करके ये पकने के लिए डाल दिया है और थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देंगे और ऐसे ऐसे घुमाते रहेंगे। बस थोड़ी थोड़ी देर के बाद इसकी उलट पलट नहीं करेंगे, थोड़ी देर के लिए रहने देंगे ताकि पूरा अंदर से पक जाए। बीच में ऐसे थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, नहीं के बराबर, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, ऐसे थोड़ा सा डालेंगे, हल्का सा लगाएंगे। ये हमारा पूरा रेडी हो चुका है। कितना प्यारा सा कलर आया है ना। पूरा कड़क रहना चाहिए, किसी से कच्चा नहीं रहना चाहिए। और ये साइड पकने के लिए थोड़ी ऐसे दोनों साइड से ऐसे ऐसे करके टेढ़ा करके खड़ा कर देंगे तो नीचे की साइड भी पक जाती है। और आप चाहें तो इसमें अंदर भी ड्राई फ्रूट गुड़ के साथ डाल सकते हैं। तो लीजिए, तैयार है ना हमारा मस्त गुड़ पाता। ये तैयार है हमारा सिंधी गुड़ पाता। इसको खांसी सर्दी में भी खाने से फ़ायदा मिलता है।